Hello students, how are you all? I hope that you all are doing super great at your places. So today we'll be studying lesson 1, that is A Triumph of Surgery by James Herriot, of your supplementary book, that is Footprints, Footprints Without Feet. So students, if you talk about the author, that is James Herriot, as we know that he was a British vet, surgeon and a writer. All of his works are comprised with animals and their honors, right? So whatever he has written all of his life, it is all directly related to animals itself, right? So students, if you talk about the plot structure of the story, so this story is about a small dog named Tricky, and it is owned by a very rich lady named Mrs. Pumphrey, right? So the narrator, who is the surgeon of, in this story, that is James Herriot, right? So he suggests the rich lady to get a good treatment to the dog, right? तो हमें at the end क्या देखना है कि किस तरीके से जो dog है या क्या जो narrator है story के, वो help कर पाते हैं उस rich lady के dog को ठीक करने में, ठीक है? तो ये हमें at the end ये story में find out करना है. So let's get with the theory part. So I was really worried about Tricky this time. I had pulled up my car when I saw him in the street with his mistress, and I was shocked at his appearance. Clear? अब सबसे पहले इसके अंदर हम क्या देखेंगे? We'll see. Right. सबसे पहले इसमें दे रखा है I. I से शुरू हो रहा है. I यहाँ पर किसके लिए use हुआ है? I is used for the narrator. And who is the narrator in this story? The narrator is the author himself. Right? ये नरेटर के लिए बोला है. और नरेटर कौन है इसमें? जेम्स हैरियट. क्लियर? नाउ सो Mr. Herriot was really worried after seeing the Tricky or after seeing the dog of the rich lady, because वो जो dog था वो बहुत ज़्यादा bulging हो गया था, बहुत ज़्यादा fatty हो गया था, and he was not looking fine or he was not looking well. So what the author is saying here, he is saying that he was worried about Tricky this time. I had pulled up my car. He stopped his car right there, and as he saw that dog with his mistress. ठीक है, mistress मतलब जो owner है उस dog की, और owner कौन है? Mrs. Pumphrey. Clear? And I was shocked at his appearance. और वो किसकी appearance से shocked हो गए थे? At his appearance किसके लिए use हुआ है? For the dog. He had become hugely fat, like a bloated sausage, with a leg at each corner. His eyes, bloodshot and rheumy, stared straight ahead, and his tongue lolled from his jaws. What he's trying to convey here, he's saying that वो बहुत ज़्यादा fat हो गया था, बहुत मोटा हो गया था, और उसका picture अभी आगे मैं आपको बताऊँगी कि किस तरीके से वो दिख रहा था, ठीक है? So वो बहुत ज़्यादा overweight हो गया था, dog जितना dogs को नहीं होना चाहिए, and वो कैसा लगा था? Bloated sausage. Bloated का मतलब होता है फूला हुआ, और sausage जो है एक तरीके का non-veg dish हम मान सकते हैं. कुछ we can say ये जो पूरा sausage जो होता है वो पूरा meat का बना हुआ होता है, ठीक है? Non-vegetarian होता है. तो वो ऐसा लग रहा था उस dog को देखकर that वो bloated sausage हो, with a leg at each corner, और उसके चारों corner से leg ऐसे छोटे-छोटे से निकल रहे थे, क्योंकि उसका जो पेट था वो तो वैसे भी बहुत ज़्यादा फूल चुका था. His eyes bloodshot and rheumy, stared straight ahead, and his tongue lolled from his jaws. Now यहाँ पर क्या लिखा है? जो उसकी आँखें थी, as he was not at all well, as he was not at all fit and fine or healthy. तो उसकी आंखें बहुत ज़्यादा रेड शॉट का मतलब बिल्कुल लाल हो गई थी, जो वेन्स होती हैं बिल्कुल एकदम ऐसा लग रहा था कि खून भरा हो उसकी आंखों में, ठीक है? एंड र्यूमी, र्यूमी मींस वाटरी. तो उसकी जैसे हमारी आईज वाटरी हो जाती हैं कभी, सो यहाँ पर र्यूमी मींस वाटरी. उसकी जो आईज थी वो रेड एंड वाटरी हो गई थी. स्टेट स्ट्रेट अहेड एंड हिज टंग लॉल्ड फ्रॉम हिज जॉज, एंड ही वॉज कीप ऑन लुकिंग स्ट्रेट, एंड हिज टंग
लॉयड, लॉयड मीन्स लटकना, मतलब जैसे जब आपने देखा होगा डॉगीज जनरली कैसे करते हैं, जब वो हाफते हैं या जब वो ठीक नहीं होते, तो वो अगर इफ दे आर सैड और इफ दे आर नॉट वेल, तो जब वो बैठे होते हैं रिलैक्स कर रहे होते हैं, तो उनकी जो टंग होती है वो बाहर होती है, ठीक है। तो वो जो लॉल्ड का मतलब होता है लटकना, फ्रॉम हिज जॉज, उसके जॉज से उसकी जो जीभ थी वो लटक रही थी, क्लियर। देन राइट, सो मिसेस पंप्रे हैस्टन टू एक्सप्लेन ही वॉज सो लिस्टलेस मिस्टर हैरियट। अब यहां पर हु इज मिसेस पंप्रे, मिसेस पंप्रे इज द मिस्ट्रेस ऑफ द डॉग, राइट। ये डॉग की मिस्ट्रेस है। हैस्टन का मतलब होता है हरिडली, वो बहुत जल्दी से एक्सप्लेन करती है मिस्टर हैरियट को। ही वॉज सो लिस्टलेस मिस्टर हैरियट, वो बोलती है कि बहुत ज्यादा एनर्जी लेस हो रहा है, बहुत वीक हो रहा है। लिस्टलेस मीन्स, वॉट डज दिस वर्ड मीन्स, लिस्टलेस मीन्स एनर्जी लेस, और वी कैन से लो इन एनर्जी, ठीक है। ही वॉज नॉट एट ऑल एक्टिव, वो एक्टिव बिल्कुल भी नहीं था। सो ही सीम्ड, एंड यहां पर देखो ये आ रहा है मिस्टर हैरियट, मिस्टर हैरियट जो है वो नरेटर है स्टोरी के। सो ही सीम्ड टू हैव नो एनर्जी, आई थॉट ही मस्ट बी सफरिंग फ्रॉम माल न्यूट्रिशन, सो आई हैव बीन गिविंग हिम सो लिटिल एक्स्ट्राज बिटवीन मील्स टू बिल्ड हिम अप, सम माल्ट एंड कोल्ड लिवर ऑयल एंड अ बाउल ऑफ हॉर्लिक्स। अब यहां पर जो वो क्या बोलता है कि आई थॉट ही मस्ट बी सफरिंग फ्रॉम माल न्यूट्रिशन, आई यहां पर यूज हुआ है उसकी मिस्ट्रेस के लिए, तो वो मिस्ट्रेस बोल रही कि मुझे ऐसा लगता है दैट ही इज सफरिंग फ्रॉम माल न्यूट्रिशन। माल न्यूट्रिशन मीन्स इसको प्रॉपर खाना नहीं मिल रहा है, लैक ऑफ न्यूट्रिशन बेसिकली, ठीक है। तो दैट इज माल न्यूट्रिशन, तो माल न्यूट्रिशन से वो सफर कर रहा है, एंड आई एम कीप ऑन गिविंग हिम सम एक्स्ट्राज, और कुछ मैं एक्स्ट्रा फूड उसको दे रही हूँ सो दैट वो एक्टिव हो एंड ही विल बिकम स्ट्रांग एज सून एज पॉसिबल, ठीक है। उसको ऐसा लग रहा है कि शायद माल न्यूट्रिशन की वजह से ही इज बीइंग वेरी इनएक्टिव दीज डेज एंड ही इज बीइंग वेरी लो इन एनर्जी, इस तरीके से शी इज फीलिंग, क्लियर। नाउ अब वो क्या देती है उसको एक्स्ट्राज में, एक्स्ट्राज का मतलब होता है जो हम मील्स के बीच में कुछ एक्स्ट्रा स्नैक्स या कुछ खाते रहते हैं, दैट इज एक्स्ट्राज, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम आर फोर मील्स और थ्री मील्स ऑफ द डे, जो भी हम एक्स्ट्रा खाते हैं वो एक्स्ट्राज होता है, क्लियर। सो यहां पर अब वो क्या क्या देती है उसको, मील्स टू बिल्ड हिम अप, सम माल्ट एंड कॉड लिवर ऑयल। माल्ट मीन्स हॉर्लिक्स, कॉम्प्लेन, और कुछ जो यू नो एक पाउडर फॉर्म में जो भी चीजें आती हैं, ठीक है, ग्रेन्स से बेसिकली जो ग्राइंड होके बना होता है, दैट इज माल्ट। एंड कॉल्ड कॉड लिवर ऑयल, ये एक फिश है, कॉड एक फिश है जिसके लिवर का ऑयल उसको वो देती थी। एंड अ बाउल ऑफ हॉर्लिक्स एट नाइट टू मेक हिम स्लीप, नथिंग मच रियली। एंड फॉर हर, फॉर द मिस्ट्रेस ऑफ द डॉग, इट इज like not so much that she is giving extras in between the meals of the dog and so on, to wo uske liye zyada badi baat nahi thi, he is saying ki bas main itna sa hi usko deti hu, zyada kuch nahi deti hu, but as we can see and according to Mr. Harriet also, he was being ill by overeating, who the dog, wo kisse ill ho raha tha, ओवर ईटिंग के कारण वो इल हो रहा था। बट यहाँ पर जो उसकी मिस्ट्रेस है, क्योंकि वो उसे बहुत प्यार करती है और काफी अफेक्शन है, और एज शी वॉज रियली रिच, तो वो उनका माइंडसेट कुछ इस तरीके का ही था कि अगर मैं उसको नहीं खाना दूंगी तो ही बिकम इल, ठीक है। एंड डिड यू कट डाउन ऑन द स्वीट थिंग्स एज आई टोल्ड यू, ओ आई डिड फॉर अ बिट, बट ही सीम टू बी सो वीक आई हैड टू रेलेंट। नाउ यहां पर एक वर्ड है रेलेंट, and what does this mean, clear। now up now what Mr. Harriet is suggesting him, or he is asking basically to the mistress that क्या तुमने अभी तक, क्या आपने, क्या इस जो भी मैंने आपको लास्ट टाइम कहा था आपने कुछ कट किया, या क्या कट करने की बात कर रहे हैं, वो यहाँ पर स्वीट्स को कट करने की बात कर रहे हैं कि आप जितना ज्यादा उसको स्वीट्स देंगे या मीठा देंगे तो उसके लिए वो हार्मफुल होगा, ठीक है। ये पहले ही कंसल्ट हो चुका था, पहले ही उन्होंने बता दिया था उसकी मिस्ट्रेस को, बट वो फिर भी उसको कुछ एक्स्ट्राज और ये सारी चीजें उसको दे रही थी बिकॉज डॉग को वो अच्छा लगता था, क्लियर। सो ओ आई डिड फॉर अ बिट, बट ही सीम टू बी सो वीक आई हैड टू रिलेंट। नाउ व्हाट द मिस्ट्रेस इज सेइंग, मिस्ट्रेस इज सेइंग कि आई डिड इट फॉर सम टाइम, लाइक व्हाटएवर यू हैव टोल्ड मी और व्हाटएवर यू आस्क्ड मी टू डू आई हैव डन इट, बट
मैंने इसको ज्यादा टाइम तक नहीं किया, मैंने बिल्कुल थोड़े से टाइम के लिए किया, और क्योंकि वो बहुत ज्यादा मुझे वीक लग रहा था एंड आई फाउंड हिम ही इज बीइंग सो इल, तो मैंने क्या किया, मैंने अपने आप को लूज कर लिया, मींस एज आई वाज बीइंग सो स्ट्रिक्ट टू हिम, तो मैंने अपनी जो स्ट्रिक्टनेस थी वो छोड़ दी. यहाँ पर रेलेंट है, रेलेंट का मतलब क्या होता है, जब हम लूज हो जाते हैं, लाइक इफ यू आर फॉलोइंग अ टाइट स्केड्यूल एंड देन एकदम से आप बिल्कुल थोड़ा सा उसके लिए लूज हो जाओगे और थोड़ा सा केयरलेस हो जाओगे, दैट इज रेलेंट. ठीक है, यहाँ पर केयरलेस नहीं बोल सकते, बट वो बिल्कुल उसके लिए थोड़ा सा उसका जो हार्ट है वो मेल्ट होने लग गया था. राइट, देन ही डज लव क्रीम केक्स एंड चॉकलेट, सो आई कांट बेयर टू रिफ्यूज हिम. I looked down again at the little dog that was the trouble. Now, what the mistress is saying that he does love cream and cakes. वो cream cakes उसको बहुत ज़्यादा पसंद है and chocolates भी पसंद है, किसको? Dog को. I can't bear to refuse him and I'm not supposed to or I can't refuse him कि मैं उसको नहीं दूंगी या मैं उसको वो सब चीजें नहीं खिलाऊंगी जो उसको पसंद है. After all, I love my pet dog. क्योंकि मैं तो अपने पेट डॉग से प्यार करती हूँ ना, तो वो कैसे उसको मना कर सकती थी. आई लुक डाउन अगेन एट द लिटिल डॉग दैट वॉज द ट्रबल. नाउ यहाँ पर जो आए हैं वो किसके लिए यूज हो रहा है, फॉर द नरेटर. एंड व्हाट ही सेइंग कि जैसे ही मैंने उस डॉग को देखा तो वो जो गलती थी वो मिस्ट्रेस की नहीं थी, वो गलती किसकी थी, वो गलती डॉग की थी. वाई? बिकॉज द डॉग वॉज ग्रीडी. राइट, और ये जनरली होता भी है कि लाइक जैसा हम अपने पेट डॉग्स को या किसी भी पेट एनिमल को हम जैसे भी उसको रखते हैं या जैसे भी उसकी हैबिट्स हम उस कैरी ऑन करवाते हैं, तो वो चीज़ लॉन्ग टाइम होती है या हमेशा वैसी ही होती है. ठीक है, तो कहीं ना कहीं मिस्ट्रेस भी इसमें जिम्मेदार थी एंड हियर मिस्टर मेरियट इज ब्लेमिंग डॉग. राइट, सो ट्रिकीज ओनली फॉल्ट वॉज ग्रीड. और ट्रिकी की सिर्फ खाली गलती क्या थी, क्योंकि वो थोड़ा सा उसको जैसे ही उसको खाना दिखता था वो अपने आप को रोक नहीं पाता था. ठीक है, तो उसको अच्छा लगता था मीठा. राइट, सो ही हैड नेवर बीन नोन टू रिफ्यूज फूड. ही वुड टैकल अ मीट एट एनी आवर ऑफ द डे और नाइट एंड आई वंडर्ड अबाउट ऑल द थिंग्स मिसेस पंप्रे हैडंट मेंशनड. नाउ व्हाट मिस्टर हैरियट इज सेइंग, ही इज सेइंग दैट द डॉग वॉज being so greedy, right? And he had never been known to refuse any kind of food. वो कभी भी कोई भी खाना खा सकता था. Like हमारे meals जो होते हैं वो divided होते हैं. ठीक है, या हमें जब भूख लगती है हम तभी खाते हैं. But he was the dog or he was the kind of dog जिसको हम कभी भी offer करेंगे तो he'll accept that offering. वो कभी मना नहीं करेगा उसको, या वो कभी refusal नहीं show करेगा that I don't want to have or I am full or something like that. क्लियर? सो यहाँ पर जो मिस्टर मेरियट है वो यही बोल रहे हैं कि रात दिन उसको जो भी खाना दो या किसी भी टाइम पर दो तो ही नेवर रिफ्यूज. क्लियर? एंड आई वंडर्ड अबाउट ऑल द थिंग्स मिस्टर पंप्रे हैडंट मेंशनड. और मुझे उन सब चीजों का डर है जो अभी तक मुझे मिसेस पंप्रे ने मेंशन ही नहीं करी है, क्योंकि ऑफकोर्स एज शी वॉज द मिस्ट्रेस ऑफ द डॉग तो वो सारी चीज़ें या वो अपने अपने आप को कैसे वो फॉल्टी बताएंगी कि मैं ही देती हूँ या ये मेरी गलती है. बट वो किस में चेंज हो रहा था, एज शी वॉज इन लव विद दैट पेट डॉग और शी लव्ड हर पेट, तो वो बहुत ज़्यादा उसको मतलब वो चाहती थी, ओवर पैम्पर करती थी बेसिकली, बिकॉज द डॉग वॉज ओवर पैम्पर्ड बाय द मिस्ट्रेस. क्लियर? Then are you giving him plenty of exercise? Well, he has his little walks with me as you can see. But Hodgkin, the gardener, has been Hodgkin, the gardener, has been down with lumbago, so there has been no ring throwing lately. And now, what Mr. Harriet is asking to the mistress, he is asking कि क्या आपने इसकी एक्सरसाइज कंटिन्यू करी है, लाइक एज उन्होंने पहले उसको सजेस्ट किया था मिस्ट्रेस को कि ही नीड्स प्रॉपर एक्सरसाइजिंग. क्लियर, उसको बिल्कुल प्रॉपर एक्सरसाइजिंग की जरूरत है, बिकॉज ही इज बींग सो फैटी डे बाई डे, और इसके लिए बींग अ डॉग मतलब अच्छा नहीं होता है कि आपका या किसी भी डॉग का इतना ज्यादा वेट हो.
तो जैसे हम कभी हमारा डाइजेशन प्रॉब्लम हो जाता है या कभी हमारी तबीयत ठीक नहीं होती है, तो डॉक्टर हमें क्या एडवाइस करते हैं या सजेस्ट करते हैं कुछ हमें प्रिकॉशंस लेने के लिए और हमारी जो डाइट है उसको थोड़ा सा चेंज कर देते हैं. क्लियर? यहाँ पर डॉक्टर और सर्जन जो थे मिस्टर हेरियट, उन्होंने भी यहाँ पर सजेस्ट किया था मिस्टर्स को व्हेन शी वेंट टू द सर्जरी और व्हेन शी वेंट टू द हॉस्पिटल विद इट्स पेट डॉग. बट उस टाइम पर उन्होंने लाइक शी अग्रीड ऑन एवरीथिंग वट एवर मिस्टर हेरियट वॉज सेइंग. बट बाद में शी वॉज बींग सो केयरलेस टुवर्ड्स हर डॉग की वो सारी चीज़ें भूल गई थी. बट हेरियट ने वापस पूछा, मिस्टर हेरियट ने, कि क्या आपने इसकी एक्सरसाइजिंग जो है वो कंटिन्यू रखी है. सो वेल ही हैज़ लिटिल वॉक्स विद मी एज यू कैन सी. एज वो जब वो उस टाइम पर वॉक पर ही जा रहे थे जब मिस्टर हेरियट ने उनको देखा था, तो शी सेड कि मतलब मैं इसको छोटी छोटी ऐसी वॉक्स पर लेकर जाया करती हूँ, बट जो हमारे गार्डनर थे, गार्डनर का क्या नाम है, हॉजकिन, उनके अभी मतलब जोड़ों में या जो उनकी कमर है उसमें उनके दर्द है काफ़ी ज़्यादा, तो इसलिए वो आजकल अभी आ नहीं रहे हैं. राइट? तो इस वजह से इसकी जो रिंग थ्रोइंग है वो हो नहीं पा रही. आपने देखा होगा जनरली डॉग्स को वो रिंग थ्रोइंग करवाते हैं जिससे वो जो डॉग्स हैं वो थोड़े से एक्टिव रहते हैं, खेलते हैं, उनका जो फिजीक होता है वो भी सही रहता है. ठीक है? तो वो चीज़ नहीं हो पा रही थी. क्यों? बिकॉज द हॉजकिन द गार्डनर वॉजंट देयर. क्लियर? देन दिस इज द पिक्चर जहां पर उनकी कार है, इन्होंने अपनी कार रोकी है एंड ही सडनली सॉ बोथ ऑफ देम एंड वो अपनी कार रोकते हैं एंड ही स्टार्टेड आस्किंग अबाउट द डॉग. क्योंकि वो जब वो डॉग की हालत देख रहे हैं, यू कैन सी हियर कि हमारा जो पेट डॉग होता है वो ऐसा कभी भी नहीं होता है जिस सिचुएशन में अभी यहाँ पर ट्रिकी को बताया हुआ है. ठीक है? कितना ज्यादा फैटी हो गया है ये, इसके जो पैर है वो भी किस तरीके से लाइक ये कैसा दिख रहा है, ज्यादा टॉर्टोइस की तरह ज्यादा दिख रहा है. ठीक है? तो इसकी हालत को देखकर मिस्टर हेरियट जो मिस्टर हेरियट है वो गाड़ी रोकते हैं और वो उससे सारी चीजें पूछने लग जाते हैं कि एज आई हैव प्रिस्क्राइब्ड यू अर्लियर अबाउट द डॉग, तो क्या आप उसको फॉलो कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, ये सारी चीजें. क्लियर? Now I try to sound severe. Now I really mean this. If you don't cut his food right down and give him more exercise, he is going to be really ill. You must harden your heart and keep him on very strict diet. Now, जो Mr. Harriet हैं, वो अब उसको warn करते हैं. किसको? Mistress को. That I am warning you this time, or just take me seriously. Whatever I am going to say, that the dog is really ill. वो बोलता है कि डॉग एक्चुअली में बहुत इल है, उसकी जो हालत है उसको देखकर आई कैन गारंटी यू दैट ही इज बीइंग वेरी इल डे बाय डे और ही इज बिकमिंग इल डे बाय डे. वो डे बाय डे जो है बहुत ज्यादा बीमार होता जा रहा है. सो यू नीड टू हार्डन योर हार्ट. तुम्हें जो अपना दिल है वो क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा उसको कड़क करना पड़ेगा. यू आर नॉट सपोज टू मेल्ट योर हार्ट एवरी टाइम इन फ्रंट ऑफ द डॉग और फॉर द डॉग. यू नीड टू, इफ यू वॉन्ट और फॉर द सेक ऑफ द डॉग, फॉर द सेक ऑफ हिज हेल्थ, यू नीड टू बी वेरी स्ट्रिक्ट फॉर हिज डाइट. उसकी डाइट के लिए यू नीड टू बी वेरी स्ट्रिक्ट, क्योंकि उसकी डाइट ही अगर प्रॉपर नहीं होगी और अगर आप उसको ओवर ईटिंग कराते जाओगे तो ऐसा ही जैसा अभी हमने पिक्चर में देखा था वो उस तरीके का ही होगा और हो सकता है उससे भी बदतर उसकी हालत हो जाए. क्लियर? सो यहां पर जो है मिस्टर हेरियट उसको वॉर्न कर रहे हैं. नाउ मिसेस पंप्रे रंग हर हैंड्स. ओ आई विल मिस्टर हेरियट, आई एम श्योर यू आर राइट, बट इट इज सो डिफिकल्ट, सो वेरी डिफिकल्ट. शी सेट ऑफ हेड डाउन अलोंग द रोड एज इफ डिटरमाइंड टू पुट द न्यू रेजाइन इनटू प्रैक्टिस इमीडिएटली. नाउ व्हाट द मिस्ट्रेस सेट, मिस्टर्स उनको अग्री कर लेती उनकी बात से कि ओके मैं अब आगे से ध्यान रखूंगी, नाउ यू डोंट वरी. वो ऐसे अपने हाथों को ऐसे करती है और बोलती ठीक है अब. नाउ शी वॉन्ट्स यू नो एज वो लोग अभी रोड पर खड़े होकर ही बात कर रहे हैं, तो अब वो अग्री करिए कि ठीक है डॉक्टर, जो भी आपने बोला है आई विल टेक केयर ऑफ इट एंड आई विल बी लाइक आई विल ट्राई टू बी स्ट्रिक्ट फॉर हिज डाइट. उसकी डाइट लिए मैं कोशिश करूंगी स्ट्रिक्ट होना, क्योंकि ये मेरे लिए बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है. अब डिफिकल्ट क्यों था? बिकॉज ही द डॉग वॉज ओवर पैम्पर्ड बाय दैट लेडी. राइट?
और हमने स्टार्टिंग में पढ़ाया दैट ही शी वॉज अ वेरी रिच लेडी और शी वॉज अ रिच मिस्ट्रेस. तो वो ओवर पैम्पर करती थी अपने डॉग को, जो भी वो चीज़ लाइक मांगता था या जो उसको अच्छी लगती थी वो सारी चीज़ें वो उसको ऑफर कर देती थी. और हमेशा ऑफर जब भी करती थी डॉग कभी भी उसको रिफ्यूज नहीं करता था. क्लियर? सो नाउ यहाँ पर वो बिल्कुल बोल रही है कि आई एम श्योर यू आर राइट बट इट इज सो डिफिकल्ट, सो वेरी डिफिकल्ट फॉर मी टू बी स्ट्रिक्ट टूवर्ड्स माई डॉग. मतलब मेरे लिए बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट और बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा. तो वो क्या करती है, वो बिल्कुल रेडी हो जाती है वहां से निकलने के लिए, हेड डाउन अपना मुंह नीचे करती है और रोड के साइड साइड में एज इफ डिटरमाइंड टू पुट द न्यू रेजाइम इन टू प्रैक्टिस इमिडिएटली एंड शी वॉज बिहेविंग एज इफ शी वुड फॉलो द स्ट्रिक्ट रूल्स वट एवर मिस्टर हेरियट टोल्ड हर अबाउट द डॉग और अबाउट द डाइट ऑफ द डॉग. तो शी वॉज बिहेविंग और शी वॉज यू नो लुकिंग लाइक कि शी गोना फॉलो ऑल द रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉर द डॉग. और जो भी उसने रिजाइन का मतलब होता है, जो भी स्ट्रिक्ट चीज़ें या स्ट्रिक्ट उन्होंने कुछ अगर बना रखा था अपना या जो भी प्रेस्क्राइब्ड फूड था, डाइट थी या जो भी डॉक्टर ने बोला, तो शी गोना फॉलो दैट. शी वॉज लुकिंग लाइक, ठीक है, वो उस तरीके से लग रही थी. क्लियर? अब वो करती है नहीं करती है वो हम ग्रेजुअली आगे देखेंगे. नाउ आई वॉच देयर प्रोग्रेस विद ग्रोइंग कंसर्न. ट्रिकी वॉज टॉटरिंग अलोंग इन हिज लिटिल ट्वीट कोट. ही हैड अ होल वार्डरोब ऑफ दीज कोट्स फॉर द कोल्ड वेदर एंड अ रेन कोट फॉर द वेट डेज. ही स्ट्रगल्ड ऑन ड्रूपिंग इन हिज हार्नेस. I thought it won't be long before I heard from Mrs. Pumphrey. Now what? Okay. So यहाँ पर Mr. Harriet बोल रहे हैं कि as she was walking along the roadside, तो I could see that she was like she determined herself that she gonna take care of the diet of the dog and so on. ठीक है, तो उनको लग रहा था देखकर दैट कुछ प्रोग्रेस हो रही है एंड शी विल बी स्ट्रिक्ट नाउ ऑनवर्ड्स. वो अब से स्ट्रिक्ट रहेंगे उसके लिए. ठीक है, ट्रिकी वॉज टॉटरिंग अलोंग इन हिज लिटिल ट्वीट कोट. अब यहाँ पर टॉटरिंग अलोंग लिटिल ट्वीट कोट मीन्स वो बहुत ज्यादा थका हुआ सा लग रहा था. और टॉटरिंग मीन्स जब हम बहुत लड़खड़ा के चलते हैं. ठीक है, तो डॉग जो है एज ही वॉज ओवरवेट, वो बहुत ज़्यादा ओवरवेट था, तो ही वॉज अनेबल टू वॉक प्रॉपरली. वो कभी इधर हिल रहा था, कभी उधर हिल रहा था. एंड ट्वीट कोट मीन्स एक कुछ मोटा सा जो हम डॉग्स को पहनाते हैं, जो उनके वीकेंड से उनका उनकी जो ड्रेस होती है वो उसको पहना रखी थी, ट्वीट कोट जैसा उसको पहना रखा था. एंड हमने अभी पिक्चर में देखा कि किस तरीके का वो दिख रहा था. ठीक है, He had a whole wardrobe of these coats. As the mistress was a rich lady, तो यहाँ पर उसका भी डॉग का भी एक अलग से वार्ड्रॉप था जिसके अंदर बहुत सारे ऐसे कोट्स रखे हुए थे. और विंटर्स के लिए अलग थे, रेनी सीजन के लिए अलग थे, समर्स के लिए अलग थे. तो और ये जाहिर सी बात है कि as she was a rich lady, तो ये सब चीज़ें होना बहुत आम बात थी. ठीक है, फॉर द कोल्ड वेदर एंड रेन कोट फॉर द वेट डेज, सब चीजें उसके पास अवेलेबल था. ही स्ट्रगल्ड ऑन ड्रूपिंग इन हिज हार्नेस. अब नाउ द डॉग वॉज स्ट्रगलिंग, वो किससे स्ट्रगल कर रहा था, उसके गले में हार्नेस जो था या जो पट्टी या जो हम बोलते हैं उसके जिसे हम पकड़ते हैं डॉग को, ठीक है, तो वो लगा रखा था और वो बहुत ज्यादा अनकंफर्टेबल हो रहा था उसके अंदर. ठीक है, ड्रूपिंग इन हिज हार्नेस मतलब वो कोशिश कर रहा था, बार बार अपनी गर्दन को ऐसे ऐसे कर रहा था, ठीक है, जस्ट टू मेक हिमसेल्फ कंफर्टेबल, क्योंकि ही वॉज नॉट एट ऑल कंफर्टेबल एंड एक्चुअली ही वॉज सीमिंग और ही वॉज लुकिंग सो इल कि वो हार्डली वॉक कर सकता था. बट स्टिल एज वो उसको वॉक पर लेके गई थी उसकी मिस्ट्रेस, तो वो वॉक कर कर वो वापस घर रिटर्न हो रहे थे. ठीक है, देन आई थॉट इट वुडंट बी लॉन्ग बिफोर आई हर्ड फ्रॉम मिसेस प्रम्फ्रे. अब यहाँ पर मिस्टर हैरियट वॉज एक्सपेक्टिंग अ कॉल फ्रॉम मिसेस पम्फ्रे. क्यों कर रहे थे, बिकॉज उनको ऐसा लग रहा था दैट वॉट एवर आई हैव टोल्ड और आई हैव आस्ड मिसेस पम्फ्रे टू डू फॉर द डॉग, फॉर द डॉग सेक वी कैन से, तो उनको लग रहा था दैट शी गोना कॉल मी एज सून एज पॉसिबल और शी गोना कॉल मी फॉर द सेम, क्योंकि वो बहुत ज्यादा इल है एंड शी कुडंट सी हिज इलनेस. किसकी इलनेस, डॉग की इलनेस, वो देख नहीं पा रही थी. हु? मिसेस पम्फ्रे. क्लियर? तो नाउ
यहाँ पर वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं इस लाइन का मतलब जो है वुड बी लॉन्ग बिफोर आई हर्ड फ्रॉम मिसेस पंपरे, मींस बहुत टाइम हो गया था कि मिसेस पंपरे से उनकी बात नहीं हुई थी. क्लियर? देन द एक्सपेक्टेड कॉल केम विद इन अ फ्यू डेज. मिसेस पंपरे वॉज डिस्ट्रॉट. अब नाउ एज मिस्टर हेरियट वॉज एक्सपेक्टिंग अ कॉल, सो ही गॉट अ कॉल आफ्टर सम डेज फ्रॉम मिसेस पंपरे. क्लियर? Now Mrs. Pumphrey was distraught. Now what does this mean? Distraught means क्या होता है वो बहुत ज़्यादा. She was very like she was very broken and she was really sad. And why she was broken and sad? She was broken and sad just because he or she realized that her dog was actually ill. क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ill हो गया था तो उसको realize भी हो गया कि ये इसकी जो हालत है वो बहुत ज़्यादा खराब होती जा रही है. Now I need to see doctor. I need to take him to the doctor for his treatment. Clear? So Tricky would eat nothing. और जो Tricky है वो कुछ खा भी नहीं रहा था. Like तो सब चीज़ें छोड़ दी थी. उसकी favorite जो चीज़ें थी cream cakes and chocolates वो भी उसने छोड़ दी थी. Refused even his favorite dishes and besides he had bouts of vomiting. बल्कि वो क्या करता रहता था, वो बार बार वॉमिटिंग करता था. लाइक इफ ही इज टेकिंग समथिंग तो वो उसके नेक्स्ट मोमेंट में वो वॉमिट कर देगा. उसकी ये कंडीशन हो गई थी. तो ये हम समझ सकते हैं कि जब ये कंडीशन हो जाती है दैट मीन्स समबडी इज एक्चुअली और रियली इल. सो ही स्पेंट ऑल हिज टाइम लाइंग ऑन अ रग पेंटिंग. एंड यहाँ पर जो डॉग, यहाँ पर जो मिसेज है उसकी मिस्ट्रेस है, व्हाट शी सेइंग कि वो क्या करता रहता है, वो दिन भर मैट के ऊपर या जो नीचे दरी बिछी होती है उसके ऊपर हमेशा बैठा रहता है कॉर्नर पे और वो पैंट करता रहता है, वो हाफता रहता है. उसकी जो जीभ है वो बार बार बाहर निकलती रहती है. पैंटिंग का मीन्स होता है हाफना, जैसे डॉग्स करते हैं ना, तो उस तरीके से वो करता रहता है, लंबी लंबी सांसें लेता है. डिडंट वॉन्ट टू गो फॉर वॉक्स, डिडंट वॉन्ट टू डू एनीथिंग, आई हैड मेड माई प्लान्स इन एडवांस. And what she is telling to Mr. Harriet, she is telling that like he has left everything, वो सारी चीज़ें छोड़ चुका है. He doesn't want to take anything or he doesn't want to eat anything. उसकी जो favorite चीज़ें हैं वो भी he has left. And he doesn't want to go on walks, वो walks पर भी नहीं जाना चाहता और ना ही वो कुछ करना चाहता. Means अब वो इतनी ज़्यादा problem face कर रहा था that he couldn't स्टैंड प्रॉपरली. वो अच्छे से खड़ा भी नहीं हो पा रहा था, इतनी ज्यादा उसको इलनेस हो गई थी. क्लियर? एंड शी सेइंग कि आई हैव ऑलरेडी मेड माई प्लान्स इन एडवांस, मीन्स मैं ऑलरेडी अपने प्लान्स बना चुकी हूँ, बट वो कहीं जाने के लिए रेडी नहीं होता है. द ओनली वे वॉज टू गेट Tricky आउट ऑफ द हाउस फॉर अ पीरियड. आई सजेस्टेड दैट ही बी हॉस्पिटलाइज फॉर अबाउट अ फोर्टनाइट टू बी केप्ट अंडर ऑब्जर्वेशन. नाउ what Mr. Harriet is suggesting to the mistress, he is suggesting that we need to or you need to get the dog hospitalized for some time, at least for a fortnight. 15 दिन के लिए एटलीस्ट उसको हमें हॉस्पिटलाइज करना पड़ेगा. एंड वी नीड टू ऑब्जर्व हिम कि वो क्या सारी चीज़ें करता है या उसकी जो हैबिट्स है वो कैसी हो रखी हैं. एंड वी नीड टू ट्रीट हिम एज सून एज पॉसिबल. जितना जल्दी हो सकता है हमें उसका ट्रीटमेंट शुरू करना होगा. सो यहाँ पर वो सजेस्ट कर देता है दैट ही नीड टू बी हॉस्पिटलाइज एटलीस्ट फॉर फोर्टनाइट. फोर्टनाइट मीन्स होता है फॉर 15 डेज. क्लियर? Now the poor lady almost swooned. और जो वो बेचारी लेडी थी या जो मिस्ट्रेस थी वो बहुत ज्यादा मतलब she almost fainted. Swooned का मतलब क्या होता है? Swooned means fainted. Fainted. Fainted मतलब चक्कर खा के गिर जाना या बेहोश हो जाना. ठीक है? क्योंकि वो जैसे उसने सुना कि उसको उसके डॉगी से दूर रहना पड़ेगा या उसके डॉगी को हॉस्पिटलाइज कर किया जा रहा है तो वो बहुत ज्यादा घबरा सी गई थी. शी वॉज श्योर ही वुड पाइन एंड डाई इफ ही डिड नॉट सी हर एवरी डे. एंड शी वॉज सो श्योर अबाउट इट दैट दैट डॉग वुड डाई इफ ही वुड नॉट सी द मिस्ट्रेस एनी डे. क्लियर? मीन्स उसको इतना ज्यादा अपने ऊपर या उसको श्योरिटी थी कि अगर मेरा डॉग मुझे नहीं देखेगा तो वो मर जाएगा या उसकी तबीयत बहुत ज्यादा बिगड़ सी जाएगी. ठीक है? पाइन का मतलब होता है सफर करना. पाइन मीन्स टू सफर. लाइक ही वुड सफर. वो सफर करेगा. वो सफर क्यों करेगा? बिकॉज उसको आदत नहीं थी. किस चीज की आदत नहीं थी उसको? कि वो हॉस्पिटल में रहे, वो भी विदाउट हिज मिस्ट्रेस.
सफर करना एंड डाई इफ ही डिड नॉट सी हर एवरी डे. वो अगर उसको कभी भी नहीं देखेगा तो वो घबरा भी जाएगा और वो बहुत ज्यादा सफर करेगा वहां पर. क्लियर?